अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज हम अपनी फैमिली के साथ पिस्ता हाउस रेस्टोरेंट आई। पिस्ता हाउस ये हैदराबाद में था, यहाँ पे पटना में 3 मंथ्स हुए इसे ओपन हुए। यहाँ मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ पे आई और मैंने ऑर्डर किया है बटर नान और ऊपर से मैंने बटर चिकन मैंने ऑर्डर किया है। और ये मेरी पूरी फैमिली, ये मेरा नेफ्यू है जो आपको हाई कर रहा है। तो गाइस आइए आप लोग भी मेरे साथ कीजिए।